अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की हमारी जो वीडियो है ना, अगर आपकी गाड़ी MB2 MB3 या गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तो गाड़ी रोंड ले रही है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, और आप जब कंप्यूटर में डायग्नोस्टिक करते हैं तो केम शाफ्ट या क्रैंक शाफ्ट का फॉल्ट गाड़ी अगर देती है तो उसको आपने किस तरह डायग्नोस्टिक करना है, किस तरह देखना है। बहुत सारे हमारे भाई हैं जिनको पता नहीं है इस बात का। वीडियो मेरा बनाने का मकसद तो यही है, जो हमारे पाकिस्तानी इंडियन भाई हैं जो एक्ट्रेस गाड़ी का गियर का काम करना चाहते हैं, इंजन का, कंप्यूटर का, उनके लिए हम वीडियो बनाते रहते हैं, यूट्यूब पर डालते रहते हैं। ये मेरे पास एक सेंसर है, इसको केम शाफ्ट या क्रैंक शाफ्ट सेंसर बोल सकते हैं आप। ये नीचे फ्राई व्हील के अंदर लगा होता है सेंसर। अगर ये सेंसर ख़राब हो जाए तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, अगर स्टार्ट भी होगी तो गाड़ी बहुत सारे मसले करेगी, गाड़ी की पिकअप नहीं है। तो इस सेंसर में जो दो तारें लगती हैं ना, इस सेंसर की दोनों तारें की इसके इंजन कंप्यूटर का जो बड़ा फिश है, इंजन कंप्यूटर वाले बड़े फिश में जाएंगी दोनों तारें। ऊपर जो केम वाली हसास ऊपर इंजन के ऊपर लगी होती है, ये लगी होती है नीचे फ्राई व्हील के साथ, ये आपको सामने नज़र आ जाएगी। तो दूसरी हसास होती है वो केम वाली, वो ऊपर लगी होती है, उसकी भी दोनों तारें कंप्यूटर के इसी फिश में आती हैं। अगर गाड़ी की केम वाली हसास ख़राब हो जाए, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी लेकिन सर्व लंबा लेगी। लेकिन अगर क्रैंक वाली हसास ख़राब हो जाए ना, ये फ्राई व्हील वाली, तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगी। अगर इसकी तार टूट जाए गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। केम वाली भी बाज़ दफ़ा तो गाड़ी ओके कर देती है, बाज़ दफ़ा उसमें भी बहुत मसला करती है। केम वाली भी ओके करनी पड़ता है, फॉल्ट जो भी होता है कंप्यूटर में उसको ओके करना पड़ता है। अगर गाड़ी लंबा सलव ले रही है, केम वाली क्रैंक वाली हसासें आपको चेक करनी पड़ती हैं। इसकी जो दो वायरें हैं ना, ये कलर हैं इनके, ये कलर हैं इसके जो नीचे फ्राई व्हील में लगी होती है। और जो केम वाली है उसकी ये दो तारें हैं, ये ऊपर जाएंगी इंजन के ऊपर केम वाली हसास पे, ये क्रैंक वाली हसास पे है। ये क्रैंक वाली हसास की दो तारें हैं, और ये पीली काली और पीली ब्राउन, ये केम वाली हसास की दो तारें हैं। ये 55 में से 19 नंबर पे जो तार आएगी ना आपकी, इसकी 55 में से 19 नंबर वाली जो तार है ना, वो आपकी क्रैंक शाफ्ट की एक तार होगी। एक 19 नंबर पे और एक 2 नंबर पे, एक 19 नंबर पे, एक 2 नंबर, फिश के इधर अंदर नंबर लिखे होते हैं। जब आप गौर करेंगे ना, अगर आपको नंबर नज़र आ जाएंगे 19 नंबर पे और 2 नंबर पे ये तारें लगी होंगी। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो इतनी है। इंशाल्लाह मज़ीद वीडियो लेके आते रहेंगे आपके लिए।